बच्चों में हर खांसी के लिए दवाई की ज़रूरत नहीं होती है। यस पेरेंट्स, ये ट्रू है, क्योंकि जो है बच्चों में मोस्टली कफ जो है वायरल एटियोलॉजी होती है, वायरल इन्फेक्शंस की वजह से होता है, जो यूजुअली 2 to 3 वीक्स में अपने आप सबसाइड कर जाता है। बट अगर किसी टाइम पे बच्चे में लग रहा है बच्चे को ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी हो रही है, या बच्चे की सांस बहुत तेज़ चल रही है, बच्चे में बुखार बना हुआ है, या बच्चा ज़रूरत से ज़्यादा सो रहा है या सुस्त है, तो इसको बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है और तुरंत अपने डॉक्टर को कंसल्ट करना है।